પાઠ બે અનુઠે ઇન્સાન સૌપ્રથમ વિકલ્પો આપેલા છે નેપોલિયન અપની બહેન કે સાથ કોણસા ખેલ ખેલ થા રહોલી નેપોલિયનને લડકી કો ક્યાં દીયા તીન સિક્કે નેપોલિયન કેસા ઇન્સાન થા અનૂઠા કૌમુદી કે પિતા કિસકી નીલામી કરા રહે થે માનપત્રો કે ચાલો પછી ખાલી જગ્યાઓ આપેલી છે नेपोलियन जब छोटा था भी से वह सत्यवादी था लड़की अमरुद बेचने के लिए जा रही थी नेपोलियन के टकराने से उसकी टोकरी नीचे गिर पड़ी बचपन से ही उसे खुद पर दृढ़ विश्वास था वहाँ बडगरा गांव के गांव में सभा का आयोजन किया था गांधी जी ने उपस्थित बहनों से जेवरों की भीख मांगी। गांधी जी ने कोमोदी से कहा देश प्रेम से बढ़कर कुछ नहीं सही वाक्यांश जोड़कर फिर से लिखिए पहलू लड़की को डर था कि वह माँ को क्या जवाब देंगी नेपोलियन भागा नहीं क्योंकि वह लड़की को हानि हुई हानि हुई कि उसे भरपाई करना चाहता था माँ नेपोलियन से खुश हुई क्योंकि उसने माँ को सच सच बजा दिया था भाषण समाप्त कर गांधी जी भेंट में मिली वस्तुएँ नीलाम करने लगे गांधी जी ने कौमोदी के त्याग को सच्चा आभूषण बताया पचे प्रश्न जवाब आप नेपोलियन किससे टकराया नेपोलियन एक अमृत बेचने जा रही थी लड़की से टकराया अमृदों के खराब हो जाने का कारण क्या था अमृत किचड़ में गिर जाने के कारण खराब हो गए थे इलाइज़ा अमरुद वाली लड़की को घर ले जाने का विरोध क्यों कर रही थी इलाइज़ा को माँ के नाराज होने का डर था इसलिए विरोध कर रही थी नेपोलियन कैसा इंसान था नेपोलियन सच्चाई के पथ पर चलने वाला इंसान था बड़गरा गांव किस राज्य में है बड़गरा गांव केरल राज्य में है कौमुदी ने गांधी जी को भेंट में क्या क्या दिया कौमुदी ने गांधी जी को भेंट में अपने हाथों के सोने के चुड़िया गले का हार और कानों के रत्न रत्नझड़ित बूंदे दिए कोमुदी ने अपने कीमती गहने गांधी जी को क्यों दे दिए क्योंकि उसकी दृष्टि में देश का महत्व गहनों से अधिक था नेपोलियन की बहन का नाम क्या था नेपोलियन की बहन का नाम इलाइजा था नेपोलियन लड़की को अपने घर क्यों ले गया लड़की के अमरुद खराब हो जाने से उसे नुकसान हुआ था नेपोलियन उसका नुकसान पैसे देकर करना चाहता था इसलिए घर ले गया गांधी जी को सोने की चूड़ी देने वाली लड़के का नाम क्या था गांधी जी को सोने की चूड़ी देने वाली लड़की कौमुदी थी गांधी जी ने कौमुदी से क्या कहा गांधी जी ने कहा तुम्हें दोनों चूड़ियाँ देने की ज़रूरत नहीं एक ही चूड़ी लेकर मैं हस्ताक्षर दे दूंगा हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने क्या किया हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने लिखा तुम्हारे इन आभूषणों की अपेक्षा तुम्हारा त्याग ही सच्चा आभूषण है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए बापू धन क्यों इकट्ठा कर रहे थे बापू धन इकट्ठा कर रहे थे क्योंकि देश में आजादी के लिए आंदोलन चल रहा था आंदोलन के लिए धन की जरूरत पड़ती थी बापू ये धन कहाँ से लाते इसलिए वे सारे देश में घूमकर सफाई करते और धन इकट्ठा करते नेपोलियन को सच बोलने का क्या परिणाम भुगना पड़ा नेपोलियन ने अपनी माँ को बता दिया कि उसने नेपोलियन को सच बोलने का क्या परिणाम भुगतना पड़ा नेपोलियन ने अपनी मां को बता दिया कि उसके कारण अमृत बेतने वाले लड़के को हानि उठानी पड़ी है उस लड़की को डर है कि उसकी मां उसे बुरी तरह डांटेंगी मां नेपोलियन के सच्चाई से बहुत खुश हुई उसने कहा कि अब एक महीने तक उसे जेब खर्च के लिए कुछ भी नहीं मिलेगा नेपोलियन ने माँ की बात मान ली उसने अपने सच बोलने के परिणाम को खुशी खुशी भुगत लिया कौमुदी कौन थी उसने अपने देश प्रेम का परिचय किस प्रकार दिया? केरल के बड़गरा गांव की बालिका थी बडगरा गांव में धन इकट्ठा करने के लिए गांधी जी की सभा का आयोजन हुआ था गांधी जी ने उपस्थित मोहल्ला से गहने मांगे उस समय सोलह वर्ष की कौमुदी गांधी जी के पास आई उसने गांधी जी के हस्ताक्षर मांगे उसके बदले उसने अपने सारे गहने देने दिए उसके देश के लिए गहनों की परवाह नहीं की इस प्रकार कोमुदी ने अपना देश प्रेम का परिचय दिया तुम अपने देश की सेवा कैसे करोगे मैं बड़ा होकर कृषि वैज्ञानिक बनना चाहता हूँ क्योंकि किसान दिन रात मेहनत करके अपने खेत में सब्ज़ियाँ दालें अनाज आदि फसलें पैदा करता है इस फसलें मार्केट से होकर हमारे तक पहुँचती है मैं खेती के नए नए तरीके और नए नए विचारों से तरह तरह के अनाजों दालों और सब्जियों की पैदावार बढ़ाऊंगा उसके अलावा खेती के उपयोग में आने वाले औजारों को नई तकनीकी और आधुनिक टेक्नोलॉजी से सज्ज करूंगा क्योंकि इससे किसान को कम समय में ज़्यादा फसल और मुनाफा मिलेगा इंसान अनूठा कब कहलाता है जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तब यहाँ छह सौ रियासतें थी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इन रियासतों को महाराजाओं के पास से लेकर एक स्वतंत्र राष्ट्र का निर्माण किया इस रियासतों में अपने पहले भावनगर के राजा कृष्ण कुमार सिंह ने अपनी रियासत सरदार को सौंपी इस प्रकार सरदार ने सभी को लोहा माना इसलिए बाद में वे लोह पुरुष कहलाए अपने गांव में घटी कोई आंखों देखी घटना का वर्णन कीजिए एक दिन मैं और पापा खेत की ओर जा रहे थे खेत का रास्ता बहुत ही डरावना था क्योंकि वहां जंगली जानवर आते जाते रहते थे आधे रास्ते के बाद एक बाघ मेरे चाचा की गाय के पीछे दौड़ता हुआ दिखाई दिया मैं डर गया और पिताजी चौंक गए उस बाघ ने मेरे चाचा की गाय को मार डाला मैंने ये दृश्य अपनी आंखों से उस रास्ते पे देखा थोड़ी देर के बाद खेत के सारे लोग इकट्ठा हो गए बाघ चला गया અને બ્રાહ્મણ ચલો ધર્મ અને ધાર્મિક ઉપરથી તમારે છે એ વાક્ય પ્રયોગ કરવાનું છે મેરે દાદાજી ધાર્મિક કાર્ય કરતે થે રંગ રંગીન શીલા કોંગીન કપડે પસંદ હૈ લો મેરા મિત્ર બહુ લોભી હૈ भारतीय भारतीय भारती लोग अतिथि प्रिय होते हैं चमकीला सोना चमकीला होता है शक्तिमान वे कार्य करने में शक्तिमान है है सुरेखा गुणवती बालिका है बलवान भीम बहुत बलवान थे दयावान आप बड़े दयान पुरुष है दर्शनीय भारत में कई दर्शनीय स्थान है चल पी लिंग परिवर्तन नमूना प्रमाण करवा મેઢક તો મેઢકી તરુણ તો તરુણી કુમાર તો કુમારી દેવ તો દેવી હિરણ તો હિરની કુંભાર તો કુમહારીન વાઘ તો બાઘીન ગ્વાલા તો ગ્વાલીન નાગ તો નાગીન ધોબી તો ધોબીન શેર તો શેરની માસ્ટર તો માસ્ટરની ઊંટ તો ઊંટની જાદુગર તો જાદુગરની અને ડોક્ટર તો ડૉક્ટરની ચાલો ચિહ્નો કા ઉપયોગ કર કે પરિષદ ફિરસે લીખીએ ઓર અનુવાદ એટલે કે તમને અનુવાદ છે એ સામેના છે આપણે કરીશું દુર્ગાવતી બાળપણથી જ બહાદુર હતા તેમને યુદ્ધ કરવામાં અપૂર્વ ધૈર્ય દુરંદેશીપણું અખંડ સાહસ અને સ્વાભીન્ય જેવા ગુણ વારસોમાં મળ્યા હતા જ્યાં તેઓ સુશીલ કોમળ અત્યંત સુંદર અને ભાવુક હતા ત્યાં બીજી બાજુ તેઓ વીર સાહસી અને અસ્ત્ર શસ્ત્ર વાપરવામાં પણ કુશળ હતા શિકાર કરવામાં તેમને વિશેષ રૂચિ હતી તેઓ તીરથી અને બંદૂકથી નિશાન તાકવામાં પણ કુશળ હતા ચાલો એના પછી કહાની છે એ ચિત્રને આધારે તમારે લખવાની છે कहानी का शीर्षक सच्चे मित्र एक जंगल था उसमें एक तालाब के किनारे कौवा हिरण चूहा और कछुआ ये चार मित्र रहते थे एक दिन हिरण शिकारी के झाल में फंस गया उसने मित्रों को आवाज दी पर वहां कोई नहीं था कुछ समय के बाद कौवा आया उसने हिरण को देखा और कहा मित्र चिंता न करो मैं अभी तुम्हें झाल से मुक्त करता हूँ कौवा उड़ते उड़ते चूहे के पास गया और कहा कि चूहा भाई जल्दी करो हमारा मित्र हिरन मुसीबत में है तुम उसकी जाल काट कर मदद करो कौवा चूहे को अपनी पीठ पर बिठा कर ले आया चूहे ने धीरे धीरे झाल काट डाला कौवे ने शिकारी को आते देखा और हिरण को सावधान किया हिरन जाल से निकलकर भागा कौवा उड़ गया चूहा पास की झाड़ी में छिप गया और कछुआ तालाब में सरक गया शिकारी निराश होकर चला गया सार एकता में बल होता है चलो प्रवृत्ति छोटाड़ू पे छे। जी छोटा छे। पांच वाक्यों लिखवा जी महान देशभक्त थे उनका जन्म पोरबंदर में हुआ था वे सत्य और अहिंसा के पुजारी थे उन्होंने अंग्रेजों को देश से बाहर किया उसकी आत्महत्या का नाम सत्य का प्रयोग है चलो अपने दादा दादी के कौन सी अनूठी बातें देखी है बताइए मेरे दादाजी अंग्रेजी अच्छी बोलते हैं मेरी दादी का कंठ सुरीला है मेरे दादा क्रिकेट का प्लेयर थे मेरी दादी को लिखावट बढ़िया है मेरे दादा अच्छे अभिनेता है मेरी दादी देसी दवाओं से इलाज करती है वहीं तो हमारा चैप्टर पूरा थैंक यू